Good morning students, welcome to your English class. Today we are going to read the chapter 3, Glimpses of the Past. So open your page number 36 and let's start the chapter. Before you read, here are some pictorial glimpses of the history of our country from 1757 to 1857. These pictures are speech bubbles, will help clarify your understanding of the condition that led to the event known as the First War of Independence in 1857. So as you can see in this chapter, there are no paragraphs. It's like a comic book, and with the help of picture you will see some of those incidents which led to the First War of Independence. As you know, Britain has ruled over us for around 200 years. Britain ne hum pe 200 saal kuch raaj kiya hai, aur the first war against them rages on 1857. Aur jab pehli ladai jo unke khilaf ladi gayi thi wo 1857 mein hui thi. Par ye ladai shuru kaise hui? So hum ye incidents dekhenge picture ki help se. So the first picture shows the martyr, shaheed. Martyr means shaheed. At a function in Delhi, a lady is singing a song. Let's see what she is singing. Oh my countrymen, let your eyes fill with tears as you recall the sacrifice of India's martyr. So this picture is to start the chapter, and we can see this lady is Lata Mangeshkar and she is singing her famous song, Ae Mere Watan Ke Logo, Zara Aankh Mein Bhar Lo Pani. And you can see some of those freedom fighters pictures are there down. So this picture is for just introduction. This is not an event. Now let's come to the main topic. First one, the company's conquest. The company's conquest, East India Company, we are talking about 1757 to 1849. With its superior weapon, the Britain East India Company was extending its power in 18th century India. So India 1765, there is a map of India. You can see the yellow part is Indian Princes State. Matlab jo ye yellow part hai wo India ke Raja Maharajon ka area hai, and the pink part is British territory. Matlab yahan pe British ka raj hai. तो 1765 में आप देख सकते हैं कि मोस्टली इंडियंस के कब्जे में ही इंडिया था. एंड द ब्रिटेन वेपनरी वर क्वाइट एडवांस, मतलब जो ब्रिटेन के हथियार थे वो काफ़ी एडवांस थे, जिसके हेल्प से वो इंडिया पर कब्ज़ा करना चाहता था. इंडियन प्रिंसेस वर शॉर्ट साइटेड, जो इंडिया के राजा महाराजा थे वो शॉर्ट साइटेड थे, मतलब वो ज़्यादा दूर की नहीं सोचते थे, उनका डिसीज़न ऑन द स्पॉट होता था. That upstart Raja call the English merchant, they will help me to defeat him. तो यहाँ पर हम देखते हैं कि एक राजा जो दूसरे राजा से किसी बात पर गुस्सा है, उसने कहा कि English merchant, English अंग्रेज़ जो ब्रिटेन के merchants जो sell और buy करते हैं, जो weapon sell करते हैं, उन्हें बुलाओ, वो मेरी help करेंगे उस राजा को defeat करने में. The people had no peace due to such constant fight. और जो लोग थे, जो आम जनता थी, जो common people थे, वो इन war की वजह से peacefully नहीं रह पा रहे थे. The rivalry helped the East India Company and it could easily subdue Indian princes one by one. जो राजाओं के बीच आपस की rivalry थी, मतलब उनके जो आपस के बीच की लड़ाई थी, वो help कर रही थी East India Company को अपनी power grow करने में. A far-seeing ruler like this brave Tipu of Mysore fought the British till he died fighting. So Tipu Sultan was a far-sighted ruler. Tipu Sultan थे, वो काफ़ी दूर की सोचते थे, उन्हें दिख रहा था कि ब्रिटेन कैसे इंडिया पे कब्ज़ा करने की कोशिश कर रहा है. उन्होंने ब्रिटेन से लड़ाई की और अपने अंत तक, मतलब मरते दम तक, उन्होंने उनसे युद्ध किया. थैंक, हाउ डिड इंडियन रिएक्ट टू दिस कॉन्केस्ट, और इंडियंस का क्या रिएक्शन था इस कॉन्केस्ट पे, जो ब्रिटेन इंडिया पे कब्ज़ा कर रहा था, इसमें अलग अलग इंडियंस का क्या रिएक्शन था. थैंक गॉड देयर इज़ अ पीस इन आवर कंट्री नाउ, नो मोर वॉर, नो लूटिंग बाय थग्स. सो वन मैन इज सेइंग दैट अच्छा हुआ अब हमारे देश में शांति है, कोई भी लड़ाई नहीं हो रही, कोई भी लूट मारी नहीं हो रही है. इट इज़ गॉड हु सेंट द ब्रिटिश,
ये भगवान ने ही ब्रिटेन के लोगों को हमारे पास भेजा है हमारी हेल्प करने के लिए। आवर डेस्टिनी इज़ लिंक विद देम, हमारा डेस्टिनी, हमारा फ्यूचर उनके साथ अब लिंक हो गया है। दे आर द किंग्स, द वाइट मैन हैज़ किल्ड अवर डीथ्रोन्ड, किल्ड और डीथ्रोन्ड अवर किंग। जो वाइट मैन है, जो ब्रिटिशर्स है, उसने हमारे राजा को या तो राजगद्दी से उतार दिया, थ्रोन मतलब राजगद्दी, डी थ्रोन मतलब राजा को उसकी गद्दी से हटाना, अवर किंग, या उन्हें मार दिया गया है। सम किंग्स वर नॉट गुड बट आफ्टर ऑल दे वर ऑफ दिस लैंड, कुछ राजा तो अच्छे नहीं थे पर आखिरकार वो थे तो हमारे अपने। नाउ वी हैव बिकम स्लेव्स ऑफ फॉरनर्स, अब हम अंग्रेज़ों के या फॉरनर्स के स्लेव्स मतलब उनके नौकर बन गए हैं। सो द किंग वर हैप्पी एंड द पीपल, द कॉमन पीपल वर क्वाइट सैड और मिजरेबल। ब्रिटिश रूल 1765 to 1836, अब ब्रिटिश रूल में क्या चल रहा था हम ये देखेंगे। रिलीजियस लीडर प्रीचेस आइडिया लाइक अनटचेबिलिटी एंड चाइल्ड मैरिज, रिलीजियस लीडर जो अपने अपने रिलीजन के लीडर होते हैं, जो प्रीस्ट होते हैं, जो वो लोगों को क्या सिखा रहे थे, अनटचेबिलिटी मतलब जैसे लोगों इस आदमी को नहीं छू सकते, आप उसे नहीं छू सकते, उन्हें दूर बिठाना है ये, और चाइल्ड मैरिज कि बचपन में ही बच्चों की शादी करा देना। Anyone who crosses the sea loses his religion. So you can see a leader, a religious leader is preaching people कि अगर आपने sea cross किया तो आप अपना religion cross खो दोगे। Sea means अपनी boundaries, अगर आपने religions के rule तोड़े तो अपना religion खो दोगे आप। All the misery in the world is due to women. So the another one is telling that कि दुनिया में जितनी भी problems है वो औरतों की वजह से है। So there are some fakes religious leader who were telling the fake rules about the religion. Truth was India had lost self-respect. The British scorned them. और सच्चाई ये थी कि इंडिया अपना सेल्फ रिस्पेक्ट, अपना आत्मसम्मान खो चुका था और ब्रिटिशर उनकी अपमान कर रहे थे, उनका मजाक उड़ा रहे थे। द नेटिव्स आर अनवर्थी ऑफ ट्रस्ट, इनकेपेबल ऑफ ऑनेस्टी, जो नेटिव, जो लोकल पीपल है वो भरोसे के लायक नहीं हैं और वो उनमें बिल्कुल ईमानदारी नहीं है। ट्रू योर ऑनर बट आई एम ऑनेस्ट, तभी एक नेटिव, दो अंग्रेज आपस में बात कर रहे हैं कि यहाँ के लोग बिल्कुल भी ट्रस्टवर्दी नहीं हैं, और वहीं एक इंडियन वहीं खड़ा होकर उनकी बात को एग्री भी कर रहा है पर वो अपने आप को जस्टिफाई भी कर रहा है कि आई एम ऑनेस्ट, पर मैं ऑनेस्ट हूँ। बींग मर्चेंट द ब्रिटिश वॉन्टेड क्विक प्रॉफिट्स, देयर हैवी टैक्सेस फोर्स फार्मर टू अबैंडन देयर फील्ड। बींग मर्चेंट, ब्रिटिशर्स सिर्फ पैसे की बात करते थे, उनको प्रॉफिट लॉस से ही मतलब था, उन्होंने काफ़ी सारे टैक्सेस लगा दिए और जिसकी वजह से फार्मर्स को अपने खेत छोड़ने पड़े। बट योर मैन आर टेकिंग ऑल माई क्रॉप, उन्होंने कहा कि तुम्हारे जो लोग हैं वो मेरा सारा क्रॉप ले जा रहे हैं। करें यू आर स्टिल इन एरियर्स, इफ़ यू डोंट पे नेक्स्ट वीक आई विल सेंड यू टू जेल, उन्होंने कहा कि एरियर्स मीन्स डेब्ट, तुम्हारे पे अब भी उधारी है, तुमने अगर नेक्स्ट वीक मुझे सारा पे नहीं किया तो तुम्हें जेल भेज दी जाएगी। सो दे आर प्रेशराइजिंग द पीपल, इनएविटेबली फार्मर्स फॉलो इनएविटेबली फेमिन फॉलोड बिटवीन 1822 एंड 1836, 15 लाख इंडियन डाइड ऑफ स्टारवेशन, और इसी वजह से काफ़ी लोगों की मौत होगी, 15 लाख इंडियंस की स्टारवेशन, भूख से मौत हो गई। स्टिल द ब्रिटिश इन्वेंटेड अदर मेथड्स विच गेव देम मोर प्रॉफिट, ब्रिटिशर्स ने और भी काफ़ी आइडिया निकाले जिनसे उन्हें प्रॉफिट हो सके। द गुड्स मैन्युफैक्चर इन इंग्लैंड शुड नॉट हैव एनी इम्पोर्ट ड्यूटी व्हेन ब्रॉट इनटू इंडिया, उन्होंने डिसाइड किया कि जो ब्रिटेन से सामान आएगा इंडिया में उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा, उस पर कोई इम्पोर्ट टैक्स नहीं लगना चाहिए, अ गुड आइडिया, तो साथ वाले ने एग्री किया। द ईस्ट इंडिया कंपनीज़ लॉ बिगेन टू क्रिपल इंडियन इंडस्ट्री, अब जो गुड्स थे, जो चीज़ें थी, अगर बाहर से बन के आएगी, जो
तो फिर जो इंडिया में जो इंडस्ट्रीज़ है जो मैन्युफैक्चर कर रही है उनका नुकसान होने लगा और धीरे धीरे वो ख़त्म होने लगी। द ब्रिटिश पॉलिसी रून द एक्सपर्ट आर्टिसन एंड देयर बिजनेस, और जो एक्सपर्ट आर्टिस्ट लोग थे जो अंदर काम करते थे और मैन्युफैक्चरिंग करते थे उनका काम ख़राब होने लग गया। राम मोहन रॉय 1772 to 1833। यू हैव ऑलरेडी हर्ड द नेम राजा राम मोहन रॉय। ही वॉज अ ग्रेट सोशलिस्ट हु वर्कड फॉर अ कंट्री इन मैनी डिफरेंट वेज। सो लेट्स रीड अबाउट हिम। राम मोहन रॉय अ लर्न मैन फ्रॉम बंगाल अंडरस्टैंड वॉट वॉज रॉन्ग विद द कंट्री। राम मोहन रॉय अ लर्न मैन, एक पढ़े लिखे आदमी थे बंगाल से और उन्हें समझ आ रहा था कि देश में क्या बुरा चल रहा है। Let us not despise ourselves. Our ancient culture is great and we are capable of great achievement. We must first reform our society. Superstitions have been ruining us. उन्होंने कहा कि हमने अपने आप को कम आंकना शुरू कर दिया है। हमारा कल्चर सबसे ग्रेट है और हम इनसे काफ़ी कुछ अचीव कर सकते हैं। हमें अपनी सोसाइटी को रिफॉर्म करना होगा, दोबारा से बनाना होगा और ये जो सुपरस्टिशियस मतलब जो अंधविश्वास है उन्हें ख़त्म करना पड़ेगा। He told his wife Uma, उसने अपनी वाइफ उमा से कहा, cow are of different color, but the color of their milk is the same. Different teachers have different opinion, but the essence of every religion is the same. उन्होंने कहा कि जैसे cows के color different होते हैं पर उनका जो product है उनका जो milk है वो same color का होता है, same उसी तरह जो teachers होते हैं उनकी opinion different होती है पर उनका जो main motive, जो main knowledge होता है वो same ही होता है। He was attracted by science and modern knowledge. He was attracted by science. मतलब उसे साइंस में काफ़ी इंटरेस्ट था क्योंकि साइंस के जो लॉज होते हैं वो प्रूफ पे बेसिस होते हैं। नॉलेज शुड बी प्रैक्टिकल एंड साइंटिफिक, उसने कहा कि जो नॉलेज है वो प्रैक्टिकल और साइंटिफिक होने चाहिए। मतलब जो भी हमें नॉलेज मिल रही है वो प्रैक्टिकली प्रूव होनी चाहिए। हम किसी भी बात को बोलने पे नहीं मान सकते, उसका कुछ प्रूफ भी होना चाहिए। He started newspaper, but the suspicious British stopped them in 1823. उसने एक newspaper start किया पर ब्रिटेन ने उसे भी बंद करवा दिया। He crossed the sea and went to England to see what made the British powerful. Then he told them. वो ब्रिटेन गया और उसने लोगों को देखा और जानने की कोशिश की कि ब्रिटेन इतना पावरफुल क्यों है। फिर उसने ब्रिटेन के लोगों से कहा, We accept you as ruler and you must accept us as subject, but you must remember the responsibility a ruler owns to his subject. उसने कहा कि हम आपको अपना ruler मानते हैं और आप हमें अपना subject मतलब आपके लोग, पर आपको ये पता होना चाहिए कि एक ruler की responsibility क्या होती है अपने लोगों के लिए। That's all for today. I hope you understand this chapter. Thank you and have a nice day.